साथियों, मैं एलनाबाद डॉक्टर मक्खन सिंह जो कि एक शानदार प्रोजेक्ट लेकर आया हूँ। इंडस कप सिरप। इंडस कप सिरप जो कि एलर्जी खांसी, कफ खांसी, ड्राई खांसी, इन तीनों में बहुत ही लाभदायक है। ये 20 जड़ी बूटियों से बनाया गया है। मैं इस प्रोजेक्ट को अब तक 60 लोगों को दे चुका हूँ। इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट मिला है मेरे को। मैं राहुल सर का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जो कि ये प्रोडक्ट हमारे बीच लेकर आए। और मैं सभी से निवेदन करता हूँ कि इस कप सिरप को ज़्यादा से ज़्यादा यूज करें व आगे शेयर करें। इस प्रोडक्ट को कोई भी भाई बहन, बच्चे, प्रेगनेंसी लेडीज सभी यूज कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। थैंक यू।